मुंह में करो, मुंह में बंद के इधर रहूं तो ना हो गया। सांस लेते रहिए, छोड़ते रहिए, सांस लीजिए, छोड़िए। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी को रिपब्लिक डे का ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों आज इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं, दिखाने वाले हैं एक सीनियर सिटीजन को हपनी और खांसी दमा हपनी होने पर कौन सा स्टीम लगाया जाता है, कौन सा दवा डालकर उसको भाप दिया जाता है। दोस्तों चलिए इस वीडियो में आपको डिटेल से उनको आपको लगा कर दिखाते हैं क्या क्या दवाई दिया जाता है हपनी खांसी हो जाने पर। ओके दोस्तों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। ठीक है। अरे बड़ी दिन से ऐसे रहा। हपनी खांसी कितना साल से समस्या है? समस्या तो है बहुत दिन से। सांस लीजिए, छोड़िए। निमोनिया, अस्थमा है, दमा खांसी है। दोस्तों ये है बूडाकॉट, ये है डुवोलिन, ये दोनों मिक्स करके लगाया जाता है। दोस्तों चलिए आपको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। मुंह में करो, मुंह में बंद के इधर रहूं तो ना हो गया। सांस लेते रहिए, छोड़ते रहिए, सांस लीजिए, छोड़िए। बोलिए, सांस लीजिए, छोड़िए, और थोड़ा सा इधर आ जाओ।
दवाई लाए हैं? कौन कौन दवाई खाते हैं? नहीं दवा तो नहीं लाई है, झूठ कहते हैं, हम कहा कि हम दवा लेके आए। है ना लाई लो ये के ना हो बेचारी ही आधार से न करते हैं कि दवा से ना कोई आती है। दवाइयाँ ले ली ना भाई हम। हेलो दवाइयाँ आय हेलो दवाइयाँ आज खात में हले गोली हले 2-3 बजे खा गई हले। 2-3 बार खा जा के नहीं के बार कई दिखावा है जाला बेगाम हल्ला हमरा जाय न देलक खावे न देलक कैसे उससे पूरा ना फांसी 12 बजे लगिया के लड़ लगी ठंडा लग गया ना। दीपा ही वाला सुई सेट करा संजय ले तो बिजनेस खत्म, संजय ले तो बिजनेस खत्म। इसी कल को खराब कर के आओ बिलवा तो बनाइए चल यहाँ दे 5,000 रुपया वाले खरीदी काकवा के बताओ एक दिन को हंदा अब ऐसा हो अथी हो इनकार की वृद्धा पेंशन भी बनल है जे अंगूठा न लगाए जे के कारण इनकार अथी बनावे पड़ते, कैसे आधार कार्ड में अपडेट करावे पड़ते किसी। मैंने अंगूठे में लग रहा तो कोई अथी न हो रहे अथी वाला इतिहास जी रसीदवा पर ना हो प्रधानमंत्री वाला खेतवा वाला के जे वाला भी तो वो ना अंगूठा ना लगे के कारण सब बंद है। लाई अथवा मुड़ी देखो नचते नचते कैसे कर ले कार्य तो हो जाए ना ना हो जे के कर भाई के नाम ले ओहो से भी अथी होती न चलिए स्कैबीज हो गए, एक मलहम लगावे पड़ते। 2 महीना ना नहा के ना नहाए से इन्फेक्शन स्कैबीज हो गए। और घर में केकरो है ना ना भाई तोरे खाली हो सुइया से दोनों ठीक होई थे। ये ना होगा और मारे ला दवा है कि गरिया गर्म पानी से नहाइए, ठीक है? गर्म पानी से नहाया कीजिए। छाती में और कारण तो कोड़े बनाए देखा नहीं नहा। दोस्तों ये मेडिसिन बूडाकॉट और डोवलिन ये कप को ढीला करके बाहर निकालता है। रिस्पिरेटरी सिस्टम में जो बलगम जमा हो रहता है और ये फेफड़ा में जो बलगम जमा हुआ रहता है उसको बाहर निकालता है दोस्तों। सांस को बिल्कुल क्लियर करता है ताकि सांस लेने में लोगों को आसान हो। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर फॉलो करें। ओके दोस्तों, इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। ओके दोस्तों, थैंक यू।